दुख क्यों आया है? कि गलती निकालने के लिए। अगर बीमारी आई है तो बदपरहेजी की है, देर से खाना खाया अथवा पनीर खाया, दही खाया, मिठाई खाया, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, नींद में खुर्राटे आ रहे, तो 40% खुर्राटे तो थकान के कारण आते और 60% लोगों को खुर्राटे आते कि शरीर में रोग जमा हो रहा है। इसका जल्दी इलाज करो, नहीं तो बाईपास सर्जरी, हार्ट अटैक, हाई बीपी, लो बीपी प्रॉब्लम विल बी क्रिएट। इनसाइड प्रॉब्लम। तो क्या करो? जिंजर का रस, अदरक का रस और 5 ग्राम गुड़, 10 ग्राम अदरक का रस मिलाकर, संत कृपा चूर्ण मिलाकर थोड़ा थोड़ा लो। खुराटे बंद हो जाए, कफ और कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल हो जाए। 21 दिन करो, फिर 5 दिन 10 दिन छोड़ो, फिर करो, नाड़ी साफ हो जाए। केला, जूस, मिठाई ये नहीं खाना। खुराटे वाला कभी भी एक्सीडेंट, हार्ट अटैक हो सकता है, हाई बीपी कभी भी हो सकता है, कोई भी थोड़ी बीमारी में ज्यादा धक्का लग सकता है। ऐसा नींद में होता है तो उसको कंट्रोल करो। तो जो भी बीमारी आती है तो खबर देती है कि तुम खान पान में कंट्रोल करो। पेट बाहर है, हफ्ते में 15 दिन में एकादशी का व्रत रखा, कुछ नहीं खाओ, खाली गुनगुने पानी पियो, सारी बीमारी ऐसे ही ठीक हो जाता है। लंघनम परम औषधम, आराम और उपवास बीमारियों को खा जाएगा। हम लोग दवाई से इतना जल्दी ठीक नहीं होते जितना उपवास से ठीक होते। हैवी बॉडी और वीकनेस लगे, कमजोरी लगे तो थोड़ा किशमिश धो के, किशमिश कभी बिना धोए नहीं खाना चाहिए क्योंकि जंतुनाशक दवा डालते किशमिश में, वो पॉइजन होता है। द्राक्ष, किशमिश लोग ऐसे ही खा लेते, नहीं, धो के खाना। 15-25 ग्राम किशमिश खा लिया उपवास में, बस हो गया, सारा बीमारी निकल जाता है। और प्राणायाम करो और सूर्य नारायण को अर्घ्य दिया और यहां पर सूर्य नारायण का ध्यान किया, आरोग्य होता है। विद्यार्थी को विद्या मिलती है, सूर्य नारायण को अर्घ्य दे दो। नौकरी धंधे में प्रॉब्लम है तो सूर्य नारायण को अर्घ्य देने से वो प्रॉब्लम, वो तकलीफ ठीक होता है। स्वास्थ्य वाले को स्वास्थ्य ठीक होता है, चिंता वाले की चिंता मिटती।